हेलो नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर पूर्वा सिंगला। आज हम बात करेंगे कॉफ मतलब कि खांसी के बारे में। कॉफ जो है हमारे ह्यूमन एयरवेज एंड लंग्स का रिफ्लेक्स मैकेनिज्म होता है। जब भी हमारे एयरवेज ड्यू टू डस्ट, ड्यू टू पोल्यूशन या फिर म्यूकस या इन्फेक्शन से इरिटेट होते हैं, तब हम इन सब चीज़ों को खांसी करके रिफ्लेक्सली रिमूव आउट करते हैं अपनी बॉडी से। अब कॉफ के टाइप्स क्या हो सकते हैं? कॉफ विद स्पूटम भी हो सकता है एंड विदाउट स्पूटम भी हो सकता है। कॉफ हमारा डिफरेंट चीज़ों के साथ मिलके मतलब कि डिफरेंट साइंस एंड सिम्टम्स के साथ मिलके एक बीमारी इंडिकेट करता है। यूजुअली कॉफ हमारा फीवर के साथ एसोसिएटेड हो सकता है, कोल्ड के साथ एसोसिएटेड हो सकता है। बाकी जानकारी के लिए संपर्क करें।